साउंड ऑफ द सोल्स इट्स वन ऑफ द यूनिक कॉन्सेप्ट्स जो इंडिया में बहुत कम होता है। मेरे हिसाब से इंडिया में स्टाइल की बहुत कमी है, बैंड कल्चर की बहुत कमी है। एंड आज इसी बहाने साउंड ऑफ द सोल सपना मुखर्जी जी, सिनेयोग एंड जो भी कंपनीज इसको प्रोड्यूस कर रही हैं उनकी वजह से आज ये शो इतनी बड़ी तरीके से मीडिया इज़ कवरिंग इट सो वाइडली एंड पीपल आर टॉकिंग, बिग पीपल हैव कम हियर। सो आई थिंक इट्स अ फैबुलस ओपनिंग। पहला जो होता है, पहली जो चीज़ होती है वो थोड़ी सी अच्छी होनी चाहिए एंड आज बहुत अच्छी हुई है ऐसा मुझे लग रहा है। बाकी तो पता नहीं ऑडियंस का ओपिनियन अभी तक नहीं आया, बट आई एम वेरी हैप्पी, वेरी थैंकफुल। लेकिन मैं सपना के लिए बोलूँगी कि उसने जो भी किया है, जो सोचा है, बहुत अच्छा किया है। Well, actually, Sapna ji asked me to do a choreograph for her, तो इसलिए मैं आया हूँ and I'm very happy because Sapna ji, I think I know her for 20 years now and वो बहुत बेहतरीन सिंगर है and more than that, you know, she is my friend, so she said please come and choreograph this show, तो इसलिए मैं आया मेरे dancers के साथ and that's how I choreographed it. I always wish that choreography can show को lift करता है तो वो मुझे अच्छा लगता है because उसका कारण यही है कि choreography is something that is very powerful and singer को besides just singing it can push him up or push her up. Even Rahul Vaidya was very good. Benny इतना sweetly dance किया है.